इंडोनेशिया के मशरक़ी सूबे पापुआ में जुमे को जलजले के झटके महसूस किए गए। महकमे मौसमियात और जियो फिजिक्स एजेंसी ने ये इत्तला दी है। एजेंसी ने बताया कि मकामी वक्त के मुताबिक कल सुबह 11:25 पर आने वाले जलजले की शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5.0 बताई गई। जलजले का मरकज जियापुरा जिले से 42 किलोमीटर शुमाल मगरिब में जमीन से 28 किलोमीटर की गहराई में था। एजेंसी ने कहा है कि जलजले से सुनामी की वार्निंग जारी नहीं की गई।